1997 वैज्ञानिकों ने एक ऐसी आवाज रिकॉर्ड की जो इतनी तेज, इतनी अजीब थी कि आज भी कोई नहीं जानता कि यह किसने बनाई। इस आवाज का नाम द ब्लूप रखा गया। यह प्रशांत महासागर के अंदर से आई, एक नीली व्हेल से तेज, किसी भी पनडुब्बी से तेज, किसी भी प्राणी से तेज जिसे हम जानते हैं। वैज्ञानिकों को क्या चौंकाया? आवाज इतनी शक्तिशाली थी कि यह 5,000 किमी दूर तक पता चली, जैसे कि कुछ विशाल, कुछ अकल्पनीय समुद्र के नीचे चला गया हो। कुछ ने कहा यह एक छिपा हुआ समुद्री राक्षस था, कुछ ने कहा एक विशाल हिमखंड फटा। कुछ मानते हैं कि यह कुछ हमारे ग्रह से नहीं था, लेकिन यहां सच्चाई है। 27 वर्षों के बाद किसी ने भी ब्लूप का सटीक स्रोत नहीं खोजा है, और समुद्र अभी भी अपने 80% रहस्यों को छुपाता है। तो मुझे बताओ, आपको क्या लगता है कि ब्लूप किसने बनाया? अपनी थ्योरी कमेंट करें।